बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बूटर टेक्निकल यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज की जो हमारी वीडियो है फ्रिज के कंप्रेसर पे है। आपने अक्सर देखा होगा जो फ्रिज का कंप्रेसर है वो बिल्कुल ठीक चल रहा होता है, लेकिन उसमें साउंड आ रहा होता है। जब हम उसको चलाते हैं तो साउंड आता है। उसके एम्पेयर भी बिल्कुल ठीक होते हैं, हर चीज़ ठीक होती है। हमने चेक किया, एम्पेयर भी ठीक आ रहे हैं और वो वोल्टेज भी पूरे ले रहा है। इसकी रिले वगैरह और ओवरलोड ये सब कुछ ठीक होता है, लेकिन इसका साउंड ख़त्म नहीं होता। इसको आप स्टेप बाय स्टेप चेक करें, क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है वो उसमें ये स्टार्टिंग नहीं लेता और वो थोड़ा सा शोर करके बंद हो जाता है। लेकिन इसमें मसला ये नहीं है, क्योंकि ये जो कंप्रेसर होता है इसमें साउंड आने की सबसे जो बड़ी वजह होती है, जो एक तो नॉर्मल शोर होता है ना इसका, जो हम चलाते हैं इसको स्टार्ट करते हैं तो वो नॉर्मल शोर आ रहा होता है, उसका तो कोई मसला नहीं होता है इतना। लेकिन एक बहुत ज़्यादा शोर आ रहा होता है जब हम इसमें इसको देखते हैं ना जब ये स्टार्ट होता है तो स्टार्ट होते ही ये कूलिंग बिल्कुल ठीक करेगा, लेकिन इसमें से शोर आना बंद नहीं होगा, वो लगातार आते रहता है। जैसे टक टक, जैसे कोई आदमी चीज़ खड़का नहीं रहा होता खुद, इस तरीके से आवाज़ आ रही होती है इसमें से। लेकिन इसकी जो, क्योंकि जो इसका पंप होता है कंप्रेसर के अंदर एक पंप लगा होता है, वो पंप कम इसके अंदर स्प्रिंग लगे होते हैं, वो स्प्रिंगों के ऊपर फिक्स होता है। जब वो स्प्रिंगों के ऊपर से कहीं एक एक साइड इसकी 4 स्प्रिंग होते हैं और कहीं से पंप निकल जाता है ना, उसकी वजह से ये इसका लेवल ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से ये शोर आना शुरू हो जाता है। अब उसको हल करने के लिए आपको एक छोटी सी ट्रिक बताऊंगा, वो आप इसको आजमा के ठीक कर सकते हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है आपको इसकी पूरी समझ आएगी। लेकिन उसको आपने इस तरीके से हिलाना है थोड़ा सा, ताकि उसमें ज़्यादा मसला ना जे ना, आप इतना इसको हिलाएं और इसके जो साइडों वाले पाइप लगे होते हैं, जो डिस्चार्ज लाइन और सक्शन लाइन, इसको सबको आप डैमेज कर दें। इसलिए आपको इसको बहुत एहतियात से एक साइड से पकड़ के थोड़ा सा हिलाना है। ये देख लो, आपने नज़र आ रहा होगा जो कंप्रेसर को मैंने हाथ लगाया ना, ऊपर वाली साइड से आपने पकड़ना है और आराम आराम से इसको हिलाना है। ये देखें, आप इसको हिलाएंगे ना और ये कभी कभार ये स्प्रिंग जाके थोड़ा बहुत निकला होता है ना, जो लेवल ख़राब होता है वो अपनी जगह पे फिक्स हो जाता है, उससे ये साउंड ख़त्म हो जाता है। लेकिन ये हर दफ़ा नहीं होता, कभी कभी होता है ऐसा। अगर आप इतना ज़ोर से इसको हिला देंगे, नहीं तो वो तो या तो अंदर से कोई और मसला बन जाएगा, या फिर इसके जो बाहर से आपके पाइप वगैरह भी टूट सकते हैं। जैसे देख रहे हैं आपने आराम आराम से इसको हिलाना है, इससे आपका मसला इंशाल्लाह उम्मीद है हल हो जाएगा। वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम।